हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक्यूप्रेशर से बताने जा रही हूँ जिन लोगों के थ्रोट में इन्फेक्शन हो रहा है। ये जो मौसम रेनी सीज़न है, इसमें बरसात वाले में जो बैक्टीरिया हो रहा है उसकी वजह से क्या भीगने के बाद क्या होता है, नज़ला खांसी जुकाम होता है। फिर वो क्या होता है, जो थ्रोट होता है वो चोक हो जाता है, यानी जुकाम की वजह से वो कफ की वजह से वहाँ पे इन्फेक्शन आने लगता है। इस तरह की अगर प्रॉब्लम आ गई, थ्रोट में इन्फेक्शन हो गया। अब थ्रोट में इन्फेक्शन आने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। पहली चीज़, अगर आपको वायरल की वजह से हो रहा है, फीवर के साथ हो रहा है थ्रोट इन्फेक्शन, या आपकी टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम है, थ्रोट इन्फेक्शन हो रहा है, या फिर आपको थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम आ गई तो उसकी वजह से ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम होने से थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है। या फिर आपके क्या होता है कि एसिड रिफ्लक्स जो ऊपर को आ रहा होता है, तो उसकी वजह से भी कभी कभी जो एसिड होता है थ्रोट में अब तक पहुँच जाता है, उसकी वजह से इन्फेक्शन आने लगता है। अब इन्फेक्शन कभी नाक नेज़ल के थ्रू आ जाता है, नाक के ज़रिए सांस की तरफ जो हलक में आती है। तो इन्फेक्शन आने के रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं। कभी कुछ ऐसी चीज़ खा लीजिए जिसकी वजह से आपने ध्यान नहीं दिया हो, वो बैक्टीरिया वाली हो और वो आपको इन्फेक्शन बना रही हो। तो इन्फेक्शन का तो कोई एक रीज़न डिसाइडेड नहीं है। अगर बाई चांस आपको इन्फेक्शन आ ही गया है कि हालत सही नहीं हो रहा, आपने बहुत सारे एंटीबायोटिक भी खा ली, जितने भी उनके ट्रीटमेंट होते हैं वो करा लिया, मगर उसका भी ठीक नहीं हो रहा है, कंट्रोल में नहीं आ रहा है, तो आप ये पॉइंट लगाइए। आपका जो भी इन्फेक्शन हो सकता है वो उसको ये रिलीज़ कर देगा, इन्फेक्शन को ख़त्म करने की कोशिश करेगा। ठीक है। अगर साथ में खांसी आ रही है तो खांसी पे तो ये काम नहीं करेगा, क्योंकि खांसी का रीज़न अलग हो सकता है, खांसी क्यों आ रही है उसका पॉइंट अलग रहेगा। ठीक। अभी आपको सिर्फ थ्रोट इन्फेक्शन का पॉइंट बताने जा रहे हैं, क्योंकि थ्रोट इन्फेक्शन बच्चों में भी बहुत चल रहा है। और जो ऐसा होता है कि स्कूल गए, पास पास सब बच्चे होते हैं, तो एक दूसरे की जब सांस कम रूम में होती है, कहीं पे भी होती है, तो वो जब बाहर ऑक्सीजन, मतलब जब बाहर उसको छोड़ते हैं, एक्सेल करते हैं, इनहेल करते हैं, तो कभी कभी उसके ज़रिए भी थ्रोट में इन्फेक्शन बन जाता है। तो थ्रोट में इन्फेक्शन पानी से भी हो सकता है। कभी कभी आपने पता चला, ध्यान नहीं दिया होगा, आपने कुछ बाहर पानी पूरी खा ली तो उसमें जो पानी था उसकी वजह से कभी कभी थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है। तो कभी आपने कोई चीज़ ऐसी खा ली हो बाहर ओपनली, जो बाहर बिकती है जैसे शॉप्स पे, और या फिर घर में भी कुछ ऐसी रखी है जिसमें बैक्टीरिया आ गया तो आपने खा लिया, वो कभी कभी थ्रोट इन्फेक्शन बना जाता है। अब रीज़न तो बहुत सारे हो सकते हैं। ठीक है। अभी मैं आपको थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, रिलीज़ करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए पॉइंट बताने जा रही हूँ। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। हाफ इंची का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कलर टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा उन्हें पता है कि एक्यूप्रेशर यूज़ होती है बियॉन्ड मैग्नेट, जो एक तरह से वाइट होती है, एक तरह से येलो होती है, तो सीडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ और साउथ पोल। यह प्योर मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई। इसमें पावर नहीं दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। पॉइंट जो मैं बताऊंगी वो आपको TCM का बताऊंगी। जिन्होंने TCM पढ़े हुए लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM के पॉइंट पे आपको बियॉन्ड मैग्नेट लगानी है। जिन्हें कलर की नॉलेज है वो लोग कलर लगा सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा जो लोग कलर लगाएंगे तो उसके ऊपर पानी लग गया या पसीना आ गया तो उसको कलर को पॉइंट पर दोबारा से रीअप्लाई कर लीजिए। और जो लोग कलर लगाएंगे तो उसके ऊपर मैग्नेट ना लगाए तो मैग्नेट से ट्रीटमेंट कर लीजिए या फिर कलर से ट्रीटमेंट कर लीजिए। ठीक है। मैं तो आपको अभी मैग्नेट से बताने जा रही हूँ जो बियॉन्ड मैग्नेट एक्यूप्रेशर में यूज़ होते हैं। ठीक है। तो ये देखिए हमारी इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर थंब की तरफ, यह लंग्स की मेरिडियन चलती है, लंग्स। ठीक है। यहाँ पे जो अपर जॉइंट पॉइंट आता है, ये ऐसे सामने करेंगे तो अपर जॉइंट पे पॉइंट आता है लंग्स का 9 पॉइंट। फिर ये मिडिल जॉइंट से ऊपर को बढ़ेंगे तो ये पॉइंट आता है लंग्स का 6 पॉइंट। ठीक है। ये 6 हो गया और ये 9 हो गया। हमें ये 2 पॉइंट ही चाहिए। इन 2 पॉइंटों को थ्रोट इन्फेक्शन के लिए करा जाएगा सीडेड। सीडेड करने का तरीका रहेगा बियॉन्ड मैग्नेट पेपर टिप में से जब येलो विजिबल होती है, येलो दिख रही होती है, तो इसको कहते हैं सीडेड। और जो स्किन पर टच होगा इसका अपोजिट कलर टच हो जाएगा। तो इस तरह से इस पॉइंट को लगा दिया जाएगा। ये देखिए हमारे फ्रंट में ही आ रहा है, ये ऐसे करके देखेंगे तो सामने को आ रहा है। ये देखिए ये येलो विजिबल हो रहा है। और इस तरह से दोनों हाथों में लगा लीजिएगा। 2 ही पॉइंट है तो टोटल 4 हो जाएंगे। तो आपका ये थ्रोट इन्फेक्शन को ख़त्म करने की कोशिश करेगा। वहाँ के जो गला चोक, थ्रोट चोक हो गया है उसको भी ये ओपन करेगा। ठीक है। क्योंकि इसकी वजह से फिर खाना निगलने में भी परेशानी होने लगती है और पानी पीने में भी परेशानी होने लगती है, नहीं पी पाते हैं और खाना नहीं खा पाते हैं थ्रोट इन्फेक्शन की वजह से। और 12 से 14 घंटे लगा के रखिएगा, डेली लगाइए जब तक कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हो जाए। ठीक है।
और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए कि पेशेंट सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं, फिर हमें दोबारा कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। सी यू नेक्स्ट टाइम।